students continuing with the same subject economics. Already we have completed 3 chapters in economics. Moving towards the next lesson in this, that is chapter number 4. Name of the lesson is banking and monetary policy. Word banking, you are very much familiar this word banking. Now, without bank, we can't imagine our business world today. Our business is using bank as in bank bone for their finance purpose. Lot of facilities are available to businessmen as well as common people also. But I can say businessmen are using this bank facilities very much widely. Right, students? So word bank is an infrastructure facilities. It provides us lot of facilities and it gives us the latest facilities also according to the urgent need of an hour. According to the changing situations, bank gives the latest facilities also. So in this lesson, we are supposed to do banking plus we are supposed to do the monetary policy. Now this is one type of a policy which has been undertaken by our Reserve Bank of India. So under this monetary policy, what RBI is doing, how it is working and all we are supposed to do in this topic. Let us see now which are the topics to be covered in this lesson. First topic is evolution and meaning of bank. Now exactly evolution means till from origin till today, how the word has been evolved, right? Meaning of bank, exactly what the word bank says, right? Next topic we are supposed to do, meaning of commercial bank and its function. Now mostly we are having 2 types of banks. First one we can say commercial banks and one is Reserve Bank of India. Okay, so in detail we are supposed to do the functions of commercial bank as well as the Reserve Bank. Both the meanings, both the banks meaning, plus we are supposed to do the functions. And last topic is monetary policy, the policy which has been ruled by Reserve Bank of India. What exactly they are doing in this monetary policy and how it is going to be function, we are going to see in this monetary policy. Let us see now first topic, evolution and meaning of bank. In English language, the word means heap or mass. Now in English language, word about bank means what? Heap or mass. Now see, heap is some new word, but mass is very much familiar to you. Mass means a lot, collection of too many things. Now see, here it is not mentioned ki heap kiska, mass kiska. So it may be mass of in finance or mass of in people. So many people are engaged in this banks. So many number of people are having bank accounts. So we can say collective number of persons are having account and they are visiting bank day by day or they are doing their transactions with the bank. So mass of people also we can say, or mass of finance. You can say bank is a financial, bank deals with the finance itself. So heap means lot of finances also in this bank. Right. Now next, in Sanskrit language, the word bank is banda, which means collection of funds. Sanskrit language mein bank ka meaning kya hai? Banda. Aur uska meaning kya hai? That is collection of funds. Jahan pe funds collect kiye jate hain. Right. Usko naam diya gaya hai English mein bank. Lekin Sanskrit mein uska naam kya? Banda. Ye evolution of meaning 2 marks mein aa sakta hai ya MCQ 1 sentence mein poocha ja sakta hai. In Sanskrit, what does word bank means? Right. So what is the word used in Sanskrit? It can be twisted and it can become in the 1 marks. Next one is the word English. In English, word bank originated. Now see, English word hai bank. Wo originated kahan se? Wo originally kahan se aaya? So it is originated from the Italian word, that is banca, or from the French word, that is banque. Now Italian and French dono word se milke bol sakte hain meaning same hi hai. English word bana bank. Banca and banque.
let us see what does these both words means. Both the words means bench. You people are sitting on the bench in the school. So that bench means Italian word is banca and French word is banquier. So both the words means the word bench. So, and for that bench is used for what? Money exchange. Money is going to be exchanged. In olden days, European money lenders used to display coins of different countries, in big heap on benches for the purpose of lending or exchanging. In olden days, जो European money lenders थे, money को lend करते थे, loan पे देते थे, वो क्या करते थे? Different countries के जो currencies हैं, वो bench पे display कर देते थे. In a big heap means बहुत सारे countries का हो गया ना, again coins हो गए बहुत सारे, so a collective of coins, you can say collection of coins of so many countries, so क्या बन जाएगा? Big heap बन जाएगा, mass on benches for the purpose of lending or exchanging, either उनसे लेके और उनको loan देना था, purchase भी करते थे और sell भी करते थे, loan पे भी देते थे coins को, right? So वहाँ पे bench पे काम होता था exchanging के लिए, so bench का word, so उसका bank का नाम Italian और French word जो है उसका simple meaning क्या है? Bench, right students? Thus the word bank came into the existence और इसी तरीके से bank जो है word आ ही गया finally existence में. The Bank of Barcelona set up in Spain in 1401 is known as the first real bank established in the world. Now अगर पूछा जाए first real bank कहाँ पे established हुई थी? So Spain में हुई थी. कौन से year में हुई थी? So it was The year was 1401. कहाँ पे हुई थी स्पेन में? So Barcelona, right students? Now moving towards the next, that is meaning of bank. Simple words में bank क्या है? A bank is that institute which provide the services of banking. Bank की कितनी सारी facilities हैं? वो सब facilities जो provide करता है institute, उसको बोलते हैं bank. नेक्स्ट सिंपल वर्ड्स में ही डेफिनेशन है. अ बैंक इज एन इंस्टीट्यूशन ऑथराइज्ड टू कलेक्ट पीपल सेविंग विद द पर्पस ऑफ लेंडिंग दोज अंडर द कंडीशन ऑफ रिटर्निंग द सेम व्हेन द डिपॉजिटर डिमांड्स. नाउ सी लॉट ऑफ वर्ड्स आर देयर. बैंक क्या है? एक इंस्टीट्यूशन है और वो भी ऑथराइज्ड है, दैट मींस अंडर द गवर्नमेंट कंट्रोल इट इज रनिंग टू कलेक्ट द पीपल सेविंग. जो लोग डिपॉजिट करना चाहे, अपना फंड सेविंग्स रखना चाहे ऑथराइज्ड इंस्टीट्यूट में, सो वो लोग रख सकते हैं. विथ इन पर्पस ऑफ लेंडिंग दोज अंडर द कंडीशन ऑफ रिटर्निंग द सेम. और बैंक लेती है तो क्यों लेती है? सामने वो पैसा लोन पे देती है, लेंड कर देती है, राइट स्टूडेंट्स? अंडर द कंडीशन की सेम वही पैसा जो मैंने डिपॉजिट किया मैं कभी भी बैंक से लेना चाहूँ तो ले सकती हूँ. सो मेरा एम क्या है कि जब तक मेरी सेविंग्स है मेरे को बैंक में रखनी है इन फॉर्म ऑफ डिपॉजिट्स, राइट? और उसके लिए मेरे को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा जितने टाइम पीरियड तक वहाँ पे रखूंगी, और वही पैसा बैंक जो है सामने लोन देगी और उनसे रेट ऑफ इंटरेस्ट लेगी, मेरे को देगी और सामने वालों से लेगी, और डिफरेंस जो अमाउंट है वो अर्न करती है, और जब मैंने डिमांड किया पैसा तब मेरे को पैसा मेरा मिल भी जाता है, राइट? Now, classification of banks. Main type. Banks are broadly classified into categories. That is commercial bank and central bank. Two types of banks are there. One is central bank. Word में से समझ में आ रहा है. Central, top पे है. And the central bank decides the rules and regulation are to be followed by the commercial banks. Commercial bank means the banks which are going to do the business. Right? कॉमर्स के लिए कमेंस हुई है, बिजनेस करने के लिए कमेंस हुई है, लेकिन उसको रूल्स रेगुलेशंस किसके फॉलो करने हैं? सेंट्रल बैंक के फॉलो करने हैं. और आई कैन से सेंट्रल बैंक कीप्स कंटिन्यूस वॉच ऑन द कमर्शियल बैंक्स वेदर दे आर परफॉर्मिंग देयर फंक्शंस प्रॉपरली और नॉट. वी कैन से लेट अस स्टडी द कमर्शियल बैंक इन डिटेल नाउ. कमर्शियल बैंक अकॉर्डिंग टू द बैंकिंग कंपनी एक्ट 1949 के हिसाब से कमर्शियल बैंक्स रन करती है. What is commercial bank exactly? Commercial banks are banks, accept money deposits from the public and lend them mainly to commerce for a short period of time. What they are doing? They are taking deposit. In one hand, they are going to take the deposit, and if the persons are coming for the loan purpose, the second hand they are going to lend that money to the persons for the short period of time. They are also called the deposit banks. Now see, commercial banks को एक deposit bank भी बोला गया है. You can say other name of the commercial bank.
Commercial banks are the oldest banking institution in the organization sector and are found all over the world also. They are the banking institution organized hai under the Central Bank of India. They are running, they are following all the rules and regulations of the Central Bank, you can say, and they are found all over the world. Right. Now we can see the functions of commercial bank. कमर्शियल बैंक के फंक्शंस दो कैटेगरी में डिवाइड किए गए हैं, दैट इज प्राइमरी फंक्शन एंड सेकेंडरी फंक्शन. लेट अस सी व्हाट द प्राइमरी फंक्शंस इंक्लूड. एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट, प्रोवाइडिंग लोन्स एंड एडवांसेस एंड क्रेडिट क्रिएशन. प्राइमरी फंक्शन, उनका मेन फंक्शन क्या है, बैंक किस उद्देश्य से मेनली स्टार्ट की गई है. सो फर्स्ट उनका उद्देश्य है एक्सेप्ट द डिपॉजिट. दे आर गोइंग टू एक्सेप्ट द डिपॉजिट्स फ्रॉम द पीपल. राइट, जो लोग इनको डिपॉजिट्स देने आएंगे वो ये लोग एक्सेप्ट करेंगे. नेक्स्ट उसका फंक्शन क्या है, डिपॉजिट लेने के बाद दे हैव टू प्रोवाइड द लोन एंड एडवांसेस. कोई लोन लेता है, एडवांस लेता है, तो उसको वो पैसे को यूज करके और लोगों को लोन देना है. एंड थर्ड वन इज क्रेडिट क्रिएशन. मार्केट में उधार की फैसिलिटी जो क्रिएट करती है, उधार पे लोगों को चीजें मिल जाती है. कैसे क्रिएट करती है, दैट वी विल सी इन डिटेल. देन नेक्स्ट इज सेकेंडरी फंक्शन. कि प्राइमरी फंक्शन उनका क्या है, एक एक्सेप्ट डिपॉजिट करना, लोन देना और मार्केट में उधार को क्रिएट करना. सेकेंडरी फंक्शन से एक्ट एज एन एजेंट की तरह काम करती है. एक्ट एज एन एजेंट हो सकती है, बैंक्स के बीच में बैंक्स ट्रांजैक्शन होती है, या एक बैंक का एटीएम में दूसरे बैंक में यूज करती है. तो लाइक व्हाट, दे आर वर्किंग एज एन एजेंट की तरह काम करते हैं. दे आर गिविंग अस मनी इफ वी वांट फ्रॉम एनी बैंक, एनी अकाउंट आई एम हैविंग. ATM I can be purchased in any ATM box, so I am getting the money. So like an agent they are working. Overdraft facility, whenever there is no amount in my bank account, in current account, and if I want more money which is required and I am not having the balance in my account, I am withdrawing the more amount than the balance in my account is known as the overdraft facility. Obviously they are charging the rate of interest against that, but facility they are providing us whenever we are not having any amount in that account and we can withdraw over than that, so it is known as overdraft facility. Discounted bills of exchange, if I am having any bills and I want that bills in advance, if for example now August it is coming and I am having the bill of September, but I have to be I want money in urgent and I want that bills to be discounted in July itself. July mein urgent need aa gayi aur wo bill mera jo hai pass hone wala hai September mein, so advance mein bank mere ko बिल जो है वो डिस्काउंट करके और एक्सचेंज करके देगी. फॉर एग्जाम्पल बिल का अमाउंट है 5000, मैं अर्जेंट नीड में मेरे को पैसे चाहिए, सो वो देगी 4500. बाद में उसको तो मिल ही जाएगा उतना अमाउंट 5000. सो 500 क्या है, उसने बैठे बैठे मेरे पैसे में से ही काट के और मेरे को उसने इतना दे दिया 4500. सेप्टेम्बर में उसको मिल जाएगा 5000. राइट, सो बैठे बैठे उसकी इनकम, इतनी सारी फैसिलिटीज है. ओवरड्राफ्ट में से इंटरेस्ट मिलेगा, एजेंट की तरह काम करेगा तो उसको इंटरेस्ट मिलेगा, लोन से इंटरेस्ट उसको मिलेगा, इस तरह से उसको इंटरेस्ट मिल के इतनी सारी फैसिलिटीज है. सो उसकी इनकम तो क्या होती जाती है, मल्टीप्लाई होती जाती है. देन प्रोवाइड द लॉकर फैसिलिटीज ऑल्सो, यू कैन नो लॉकर फैसिलिटी फॉर द गोल्ड पर्सन, दे आर कीपिंग द गोल्ड डॉक्यूमेंट्स इन द लॉकर्स. उसके लिए पूरे एनुअली दे आर टेकिंग द रेट ऑफ बोल सकते हैं इंटरेस्ट, दे आर टेकिंग रेंट फॉर डेट लॉकर्स. Lockers can be small one, big one, according to their rent. They are giving us the locker facilities. So they are taking charges among that. And then next is issue of traveler's check. Now see, this concept has been older one, but in books if we are seeing, so we can write they are giving what, traveler's check. It was very difficult in olden days to carry the money and to travel. So they have started the traveler's check. You can carry this check and you can encash this check wherever you are going for traveling. So these days, so we are having debit card, then credit card. Nowadays, further we are using advanced payment. So we are using the online payment. You can say electronic transfer we are using. So traveler's check is no more existence these days. If you want, you will be getting traveler's check. But this facility has been the outdated one, and these days no person is using the traveler's check. We are carrying our debit card and credit card with us, right, students. Moving towards the further, now we can see the accepting deposits. Primary function mein first humne kya dikha tha, banks are going to accept the deposits, right. Now accept to karegi deposits,
ठीक है, कितने टाइप्स ऑफ डिपॉजिट्स इन फॉर्म ऑफ अकाउंट्स कैसे एक्सेप्ट करती है. सो इन फॉर्म ऑफ फिक्स्ड डिपॉजिट्स, इन फॉर्म ऑफ सेविंग डिपॉजिट, इन फॉर्म ऑफ रिकरिंग डिपॉजिट, इन फॉर्म ऑफ करंट अकाउंट डिपॉजिट. यू कैन ओपन दिस अकाउंट एंड यू कैन डिपॉजिट योर मनी, राइट. सो फोर टाइप के अकाउंट्स, इसमें से कोई भी एक अकाउंट आप लोग ओपन करवा दो. वी विल बी सीइंग द डिटेल्स कि कौन सा अकाउंट किसके लिए सही है. सो ये अकाउंट खुलवाने के बाद हम हमारा पैसा उस अकाउंट में डिपॉजिट कर सकते हैं. लेट अस सी इन डिटेल व्हिच टाइप ऑफ डिपॉजिट अकाउंट्स दिस आर हैविंग एंड व्हाट इज एग्जैक्टली द डिफरेंस बिटवीन दिस अकाउंट्स. फर्स्ट इज फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट. फिक्स्ड डिपॉजिट्स पॉपुलरली नोन एज द FD, राइट, एंड आर अवेलेबल एट वेरियस स्कीम विद टेन्योर फ्रॉम 7 days टू 10 years. नाउ इफ यू वॉन्ट टू कीप द मनी इन बैंक इन फिक्स्ड वे इन फिक्स्ड टाइम पीरियड, सो इट कैन बी फॉर 7 days. 7 days के लिए आपको फिक्स रखना है. सो यू कैन कीप अप टू 10 years तक आपको फिक्स रखना है. सो रख सकते हैं. दिस अमाउंट इज स्पेशली डिजाइंड हु वॉन्ट्स टू डिपॉजिट देयर सेविंग्स फॉर अ लॉन्ग टर्म टू गेन गुड रेट ऑफ इंटरेस्ट. जिसको रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा चाहिए, एक्स्ट्रा पैसा है, तो वो मोस्टली क्या कर देते हैं, FD अकाउंट में रख देते हैं, फिक्स डिपॉजिट करवा देते हैं. और FD पे ब्याज जो है वो ज़्यादा मिलता है. मोस्टली वो लॉन्ग पीरियड का होता है. सिर्फ 5 years तक आपका पैसा उस बैंक के पास सिक्योर रहता है, ठीक है. और 5 years कंप्लीट होने हो जाने के बाद आपको अच्छे इंटरेस्ट के साथ प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो वापस मिल जाता है. सो मोस्टली वो लोग क्रिएट करते हैं ये अकाउंट या रखते हैं. जिसका एक्स्ट्रा मनी है वो एक्स्ट्रा मनी जो है वो फिक्स करके रख देते हैं. से फॉर 5 years, से फॉर 1 year ऑल्सो पर्सन आर कीपिंग FD, राइट स्टूडेंट्स. यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा मिलता है. बट रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन दिस अकाउंट वेरीज फ्रॉम बैंक टू बैंक. बट रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो वेरी करता है बैंक से बैंक की ओर. जो हर एक बैंक का जो है अपना जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो इसमें अलग अलग रहता है. टर्म फिक्स्ड डिनोट्स द पीरियड ऑफ मैच्योरिटी और द टेन्योर. अभी फिक्स्ड क्यों अमाउंट लग गया, डिपॉजिट ही है, सिंपल हमको पैसा जमा करके रखना है, बट फिक्स्ड है. सो टाइम पीरियड क्या होता है स्टूडेंट्स, फिक्स रह जाता है इसमें. आइदर से फॉर 1 year, 2 year, 5 years, 10 years तक लोग जो है डिपॉजिट करवा के रखते हैं. वन थिंग मोर, अगर इन बिटवीन वी वॉन्ट टू बोल सकते हैं कि अगर हमको डिपॉजिट ले लेना है वापस इन, हो सकता है कि मैंने 5 years का करवाया बट आई गॉट एन अर्जेंट नीड इन द बाय द ड्यूरेशन ऑफ 2 years ओनली. दो ईयर खत्म हो गए और मेरे को अर्जेंट नीड हो गई मनी की, तो क्या करेंगे, FD को तुरवा देंगे. रेट ऑफ इंटरेस्ट जो 3 years का है नहीं मिलेगा, या रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, बट मेरे को जो है प्रिंसिपल अमाउंट तो मेरा मिल जाएगा. ऐसा नहीं कि फिक्स्ड अमाउंट हमने रख दिया फिक्स्ड डिपॉजिट और वो हम लोग कभी जो टाइम पीरियड बोला तभी ही मिलेगा. नहीं, इन बिटवीन इफ वी वांट सो वी कैन हैव दैट FD अमाउंट आल्सो, बट विदाउट वी हैव टू सेक्रीफाइस द रेट ऑफ इंटरेस्ट, राइट. नाउ नेक्स्ट वाज सेविंग अकाउंट. सेविंग अकाउंट वर्ड में से ही आइडिया आ रहा है, कुछ ना अमाउंट हमको इसमें सेव करते जाना है. सेविंग अकाउंट्स आर मोस्ट पॉपुलर काइंड ऑफ इंडिविजुअल अकाउंट्स फॉर पर्सनल पर्पस ऑफ सेविंग योर इन्वेस्टमेंट्स एंड गेटिंग इंटरेस्ट रेट. सेविंग अमाउंट, सेविंग अकाउंट में क्या करते हैं हम लोग, इंडिविजुअल अकाउंट होता है, एक एक जने का अकाउंट होता है, मोस्टली पॉपुलर यही है. पर्सनल पर्पस के लिए लोग जो रखते हैं उसको बोलते हैं सेविंग अकाउंट. सेविंग अकाउंट प्रोवाइड्स द चेक फैसिलिटीज अलॉन्ग विद द फ्लेक्सिबिलिटी फॉर डिपॉजिट एंड विड्रॉवल ऑफ फंड्स फ्रॉम योर अकाउंट. यू विल बी गेटिंग चेक इन दिस अकाउंट, राइट, एंड यू कैन डिपॉजिट, यू कैन विड्रॉ फ्रॉम योर अकाउंट. फ्लेक्सिबिलिटी दी हुई है, जितना डिपॉजिट करना हो, जितना विड्रॉवल करना हो, इट्स फ्री. चेक भी आपको मिल जाएगा, उससे आप लोग विड्रॉ भी कर सकते हैं, राइट. सो ये कुछ फैसिलिटीज है जो सेविंग अकाउंट को मिलती है. नेक्स्ट, रिकरिंग डिपॉजिट्स. वर्ड में से ही पता चल रहा है, रीअकर होना. सो डिपॉजिट्स क्या होगी, ये रीअकर होगी. सो लेट अस सी. देखो एक स्लोगन, एक कैप्शन दिया गया है, अ स्मॉल इन्वेस्टमेंट कैन लीड्स टू बिगर रिटर्न्स. ऐसा होता है कभी, छोटा छोटा बूंद बूंद से सागर बढ़ता है, ऐसा सुना हुआ है. सो स्मॉल इन्वेस्टमेंट इफ वी आर डूइंग देन इट लीड्स टू अ बिगर रिटर्न्स. यू कैन से एक टाइम 5 साल के बाद भी अगर मैंने 500 रुपये स्टार्ट कर दिए अभी, तो 5 साल के बाद मेरे को एक अच्छा खासा अमाउंट जो है वो मेरे अकाउंट में दिखेगा, वो है रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट्स. नाउ सी बेनिफिट्स ऑफ दिस अकाउंट ओपनिंग. अगर ये अकाउंट हम लोग ओपन करते हैं तो कौन से बेनिफिट मिलेंगे. लोन अवेल अगेंस्ट द रिकरिंग डिपॉजिट्स. अगर आपके डिपॉजिट्स अच्छे खासे हो गए हैं, 2 साल तक आपने भर दिया और उस अमाउंट के सामने उतना लोन चाहिए, तो लोन की फैसिलिटी मिल जाती है. आपके अकाउंट में है उसके ऊपर आपको लोन भी मिल जाता, तो ये एक तरह की बेनिफिट्स है, फैसिलिटीज़ है. जिसका RD अकाउंट होगा उसको ये फैसिलिटीज मिलेगी. एडिशनल इंटरेस्ट रेट फॉर द सीनियर सिटीजन्स के लिए RD अकाउंट में
जो है एडिशनल इंटरेस्ट रेट होता है, मीन्स अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट उनको मिलता है या ज़्यादा मिलता है. पे 10% ऑफ इंटरेस्ट इफ मोर देन 10,000. 10,000 से ज़्यादा रिकरिंग अगर अमाउंट रखा है तो 10% से ज़्यादा आप लोगों को यहाँ पे इंटरेस्ट मिलेगा. एंड दैट इंटरेस्ट रेट ऑल्सो ऑलवेज वेरीज फ्रॉम बैंक टू बैंक, राइट. प्री मैच्योर विड्रॉवल ऑफ रिकरिंग डिपॉजिट्स आर नॉट अलाउड. जो आपने अगर 500 रुपये का रिकरिंग करवाया है, कोई भी अमाउंट करवा सकते हो आप लोग से. सो 500 का किया हुआ है, उसको विड्रॉ अगर भाई बीच में, जैसे FDA भी आप लोग विड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन रिकरिंग अकाउंट जो है वो आप लोग बीच में विड्रॉ नहीं कर सकते हैं. और वो छोटा छोटा अमाउंट जो है वो रीअकर होके और वो एक तरह का बिगर रिटर्न आपको लास्ट में, जो भी आपने उसके लिए टर्म पीरियड डिसाइड किया, से फॉर 1 ईयर 2 ईयर्स के लिए रिकरिंग, मीन्स इतना जो है मेरे अकाउंट में से ऑटोमेटिक भी, आजकल तो ऑटो डेबिट ही हो जाते हैं, नहीं तो ये एक ऐसी फैसिलिटी है जो हर मंथ अगर मैं डिसाइड कर दिया मेरे को 300, 500, 1,000 इस अकाउंट में जाने चाहिए, सो आइदर आई हैव टू पे और इट इज़ टू बी ऑटो डेबिटेड फ्रॉम माई अकाउंट. सो जो मेरी डिपॉजिट है वो रीअकर होके एंड इट इज़ गोइंग टू बी मैच्योर एंड एट लास्ट आई एम गोइंग टू गेट अ गुड रिटर्न फ्रॉम दिस डिपॉजिट्स. नेक्स्ट वन, डिसएडवांटेजेस ऑफ द रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट. नो विड्रॉवल बिफोर द मैच्योरिटी पीरियड. मैच्योरिटी पीरियड अभी पीरियड ओवर ही नहीं हुआ है और तो हम लोग उसको विड्रॉ नहीं कर सकते. इफ़ यू डू सो यू हैव टू पे पेनल्टी फीस. अच्छा, विड्रॉ कर भी सकते हैं, फाइन स्टूडेंट्स, बट उसके लिए हमको फाइन जो है वो पे करना होगा. रेट ऑफ इंटरेस्ट तो भूल ही जाओ, रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, आपको फाइन पे करना होगा. यू कैन नॉट चेंज द मंथली इन्वेस्टमेंट अमाउंट. अगर आपने एक बार डिसाइड कर दिया कि मेरा मंथली अमाउंट 500 होगा, ठीक है, और मेरे को अभी स्विच करना है 1,000 पे या स्विच करना है 300 पे, तो नहीं हो सकता. एक बार जो डिसाइड हो गया, वही इन्वेस्टमेंट जो टाइम पीरियड आपने डिसाइड किया से फॉर 1 ईयर के लिए, वो रीअकर आपको रीअकर करना है या ऑटो भी आपका रीअकर हो जाएगा, राइट. सो दो चीज़ें हैं, आप इसको मैच्योरिटी पीरियड से पहले विड्रॉ भी नहीं कर सकते. अगर करते हैं तो क्या होगा, पेनल्टी फीस आपको पे करनी होगी. दूसरा, मंथली पैटर्न जो आपने सेलेक्ट किया है इन्वेस्टमेंट अमाउंट, वो चेंज नहीं होगा. लोअर इंटरेस्ट रेट देन द FD अकाउंट. FD अकाउंट से इसमें इंटरेस्ट कैसा मिलता है, कम मिलता है. FD अकाउंट तो क्या है कि वो फिक्स हो जाता है लॉन्ग टाइम पीरियड तक, तो उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा मिलता है, सबसे ज़्यादा FD अकाउंट मिलता है, राइट. और FD से कम किस में बोल रहा है, रिकरिंग अकाउंट में. देन नेक्स्ट वन इज करंट डिपॉजिट्स, ऑल्सो नोन एज द डिमांड डिपॉजिट्स. करंट डिपॉजिट्स कैन बी विड्रॉड बाय द डिपॉजिटर एट एनी टाइम बाय चेक. बिजनेसमैन जनरली ओपन करंट अकाउंट विद द बैंक. मोस्टली जो बिजनेसमैन हैं जिनका डे टू डे ट्रांजेक्शन कैश आता है और उनको कैश चाहिए भी रहता है, सो बिजनेसमैन मोस्टली करंट अकाउंट डिपॉजिट अकाउंट खोलते हैं. करंट वर्ड में से ही पता चलता है कि दे आर वेरी मच इन कंसर्न इन करंट अकाउंट. दे हैव टू डील एन नंबर ऑफ टाइम विद द फाइनेंस विद द बैंक फैसिलिटीज. सो दिस टाइप ऑफ अकाउंट मोस्टली हैज बीन ओपन्ड बाय द बिजनेसमैन. Current account do not vary any interest as the amount deposited in these accounts is repayable on demand without any restrictions. Now see, इसमें एक facility है कि n number of time, आप एक दिन में, मैं बोलूँ 100 times भी अगर आप जाओगे और withdraw करने जाओगे तो they will not deny, they have to pay. Saving account में भी इतना flexibility, frequency नहीं मिलती है. Current word में से पता चल रहा है कि किसी भी time पे, at any time, if you want to withdraw the money, you will be getting that money n number of times. So businessmen mostly ये account open रखते हैं, उनको easy रहता है for finance purpose के लिए, right. Then next one, the Reserve Bank of India prohibits payment of interest on current account and on deposit up to 14 days or less except when prior sanction has been obtained. 14 days के लिए अगर आपने current इसमें account में पैसा रखा, deposit रखा और less, तो आपको जो interest नहीं मिलेगा, right. And bank usually charge a small amount known as the incidental charges on current account depending on the number of transactions. ठीक है, इसमें rate of interest तो इतना नहीं मिलता है, सामने से small amount जो है charges भी लग सकते हैं. And depend upon the transaction, आपने कितना bank को हैरान किया, कितने transactions वहाँ पे आपने किए, उसके हिसाब से आप लोगों को small amount जो है वो pay करना होगा, right. And then